हेलो दोस्तों, वेलकम टू किसान मशीन। स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में आपके अपने चैनल किसान मशीन में। 4 स्टॉक ब्रश कटर मशीन आ चुका है हमारे पास रिपेयरिंग में। दोस्तों यह 4 स्टॉक ब्रश कटर मशीन ग्रीन फार्म कंपनी का है। जैसा कि आप देख सकते हैं रिकॉल स्टार्टर में लिखा हुआ है। कस्टमर ने बताया यह 4 स्टॉक ब्रश कटर मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है, स्टार्टिंग का प्रॉब्लम है। तो देख सकते हैं फ्यूल टैंक में फ्यूल भरा हुआ है। दोस्तों जब भी आप किसी मशीन को रिपेयरिंग करें ना, रिपेयरिंग करने से पहले आपको चेक करना है फ्यूल टैंक में फ्यूल भरा हुआ होना चाहिए। पेट्रोल टैंक में पेट्रोल भरा हुआ है तो कार्बोरेटर में लगा हुआ प्राइम बल्ब को हम 4 से 5 बार प्रेस करेंगे। स्विच ऑन है, आप अपने मशीन का चेक कर लीजिए। स्टार्टिंग का मोमेंट बना रहा है बट मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है, तो हम चौक का इस्तेमाल करेंगे। चौक लीवर को हम ऊपर करेंगे। अभी यह ब्रश कटर चौक में है, जैसा कि आप देख सकते हैं चौक लीवर ऊपर है। चलिए स्टार्ट करके देखते हैं। फोर स्टॉक ब्रश कटर मशीन स्टार्ट ना होने पर हम सबसे पहले इंजन में ऑयल चेक करेंगे। इंजन में ऑयल होना चाहिए। इंजन में ऑयल नहीं रहेगा तो डैमेज हो जाएगा रिंग, पिस्टन और सिलेंडर। ऑयल कैप खोलकर मैं इंजन में ऑयल चेक कर रहा हूं। आप भी अपने मशीन का चेक कर लीजिए। इंजन में ऑयल होना चाहिए। ये देखिए इंजन में ऑयल भरा हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं। हर 10 घंटे में आपको चेंज करना चाहिए इंजन ऑयल। जब भी आप मशीन को 10 घंटे तक चला लें, चलाने के बाद आपको इंजन ऑयल चेंज करना है। पुराना वाला इंजन ऑयल निकालना है और नया इंजन ऑयल डालना है। 100 ml इंजन ऑयल डालना है, 100 ml इंजन ऑयल डालना है। एयर फिल्टर कवर मैंने खोल दिया है और कवर में देख सकते हैं डस्ट लगा हुआ है। ये देखिए पेट्रोल और डस्ट दोनों है, जैसा कि आप देख सकते हैं। एयर फिल्टर कवर साइड से पेट्रोल आ रहा है, एयर फिल्टर लगा हुआ है। मैं आपको एयर फिल्टर निकाल कर दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये है एयर फिल्टर। यह एयर फिल्टर को आप पेट्रोल से वॉश कर सकते हैं। आपके मशीन में पेपर वाला एयर फिल्टर लगा हुआ है तो पेपर का जो एयर फिल्टर है वो आप एयर से साफ़ कीजिए। हर 8 से 10 घंटे में आपको क्लीन करना है एयर फिल्टर। एयर क्लीनर इनसाइड कवर टूटा हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं। एयर फिल्टर डैमेज रहेगा या ब्लॉक रहेगा तो मशीन में स्टार्टिंग का प्रॉब्लम आएगा। मशीन स्टार्ट नहीं होगा या स्टार्ट होकर बंद हो जाएगा। यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, कार्बोरेटर में जो प्राइम बल्ब लगा हुआ है उसे आप इस तरह प्रेस करके देख लीजिए। 8 से 10 बार प्रेस करके देख लीजिए प्राइम बल्ब को। प्राइम बल्ब फटा हुआ तो नहीं है, चेक कर लीजिए। पेट्रोल लीकेज कर रहा है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ये देखिए पेट्रोल लीकेज कर रहा है। कार्बोरेटर से पेट्रोल चू रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं। पेट्रोल गिर रहा है, इस तरह से पेट्रोल आ रहा है। तो आपको चेक करना है प्राइम बल्ब। प्राइम बल्ब कटा हुआ, फटा हुआ, टूटा हुआ, डैमेज रहेगा तो पेट्रोल बाहर आएगा। और पाइप को भी चेक कर लीजिएगा, दोनों फ्यूल पाइप को चेक कर लीजिए। फ्यूल पाइप, पेट्रोल पाइप कटा हुआ, फटा हुआ, टूटा हुआ, डैमेज रहेगा तो पेट्रोल बाहर आएगा, चेक कर लीजिए। चलिए कार्बोरेटर को खोलकर हम बाहर निकालेंगे। 4 mm एलेंकी की मदद से हम कार्बोरेटर को खोलकर बाहर निकालेंगे। कार्बोरेटर में देख सकते हैं 2 एलेंकी बोल्ट लगा हुआ है। यह दोनों एलेंकी बोल्ट को खोलकर हम बाहर निकालेंगे तो कार्बोरेटर जो है वो बाहर आ जाएगा। प्राइम बल्ब को प्रेस करने से पेट्रोल बाहर आ रहा है, तो ऐसे में हम सबसे पहले चेक करेंगे प्राइम बल्ब। प्राइम बल्ब चेक करने के बाद मैं चेक करूँगा कार्बोरेटर। कार्बोरेटर चेक करने के बाद मैं चेक करूँगा फ्यूल पाइप। फ्यूल पाइप भी चेक करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। कार्बोरेटर का गास्केट बिल्कुल सही है, जैसा कि आपने देखा। दोस्तों यहाँ पर आप ज़रा ध्यान से देखिएगा, कार्बोरेटर में 4 स्क्रू लगा हुआ रहता है बट 1 स्क्रू लगा हुआ नहीं है। देखिए 1 स्क्रू खुला हुआ है, 3 स्क्रू लगा हुआ है और 1 स्क्रू खुला हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं। चलिए प्राइम बल्ब को हम फिर से प्रेस करेंगे। प्राइम बल्ब बिल्कुल नया है, जैसा कि आप देख सकते हैं, बिल्कुल न्यू है प्राइम बल्ब। 3 स्क्रू लगा हुआ है, 1 स्क्रू लगा हुआ नहीं है। चलिए इसके लिए मैं पूरा कार्बोरेटर को खोल कर देखूँगा। नीडल, फ्लूइड, डायफ्राम सभी को हम चेक करेंगे। फ्यूल पाइप को हम आराम से बाहर निकालेंगे। कार्बोरेटर से फ्यूल पाइप को आप जब भी निकालें आराम से निकालें, नहीं तो फ्यूल पाइप जो है वो फट सकता है। एक्सीलेटर का जो वायर है उसमें 10 नंबर का नट लगा हुआ रहता है, तो 10 नंबर रेंच लेकर आप एक्सीलेटर वायर को आराम से खोलिए, खुल जाएगा। दोस्तों आपके पास 2 स्टॉक ब्रश कटर है या 4 स्टॉक ब्रश कटर है, स्टार्ट होकर बंद हो जाता है। स्टार्ट हो रहा है और जैसे ही आप एक्सीलेटर को प्रेस करते हैं आपका मशीन अचानक से बंद हो जाता है, ऑफ हो जाता है। तो दोस्तों ऐसे में आप सबसे पहले चेक कीजिए स्पार्क प्लग। स्पार्क प्लग में करंट कम आने पर ऐसा होता है। स्पार्क प्लग शॉर्ट रहता है तब ऐसा होता है। स्पार्क प्लग में करंट कम आने पर या स्पार्क प्लग शॉर्ट रहने पर मशीन स्टार्ट होकर बंद हो जाता है। आप अपने मशीन का स्पार्क प्लग में करंट चेक कर लीजिए। स्पार्क प्लग में करंट किस तरह से चेक करना है, इस पर मैंने बहुत सारा वीडियो बनाया है।
देखिए दोस्तों, ये है प्राइम बल्ब। प्राइम बल्ब बिल्कुल नया है, बिल्कुल न्यू है और बिल्कुल सही है। जैसा कि आप देख सकते हैं, प्राइम बल्ब कटा हुआ फटा हुआ डैमेज नहीं है। आप अपने मशीन का चेक कर लीजिए। अगर आपके मशीन का स्पार्क प्लग में करंट नहीं आ रहा है, स्पार्क प्लग में करंट नहीं आएगा तो मशीन स्टार्ट नहीं होगा। स्पार्क प्लग में करंट आना चाहिए। स्पार्क प्लग को चेंज करके देख सकते हैं। एक न्यू स्पार्क प्लग लगाकर देखिए। न्यू स्पार्क प्लग में करंट नहीं आ रहा है। आपको चेक करना चाहिए इग्निशन कॉइल और फ्लाई व्हील। ये देखिए दोस्तों, मैं आपको स्क्रू ड्राइवर से दिखा रहा हूँ। ये देखिए, स्क्रू जो है वो टूटकर अंदर अटक गया है। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये देखिए स्क्रू टूटकर फंस गया है। मैंने कस्टमर को दिखाया और बताया कार्बोरेटर का जो स्क्रू है वो टूट गया है। कस्टमर ने मुझे बोला कार्बोरेटर को चेंज कीजिए, एक न्यू कार्बोरेटर आप मेरे मशीन में लगाइए। जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, मैं इस मशीन में एक न्यू कार्बोरेटर फिट करने वाला हूं। ये देखिए, ये है कार्बोरेटर। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं इस मशीन में एक न्यू कार्बोरेटर लगाकर मशीन को स्टार्ट करूंगा। न्यू कार्बोरेटर लगाने के बाद भी मशीन स्टार्ट नहीं होगा तो मैं चेक करूंगा स्पार्क प्लग में करंट। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप एक्सेलेटर का वायर सही से फिट नहीं करेंगे, एक्सेलेटर का वायर अगर आप सही से फिट नहीं करते हैं तो आपका ब्रश कटर स्टार्ट करते ही रेस हो जाएगा और ब्लेड ऑटोमेटिक घूमने लगेगा। बिना एक्सेलेटर प्रेस किए ही मशीन का स्पीड बढ़ जाएगा, इंजन रेस हो जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर आप ज़रा ध्यान से देखिएगा, मैं किस तरह से एक्सेलेटर वायर को फिट कर रहा हूँ। इसी तरह से आपको भी फिट करना है एक्सेलेटर वायर। ये देखिए, एक्सेलेटर का जो वायर है ना दोस्तों, वो यहाँ पर नहीं लगेगा, यहाँ पर हॉल नहीं है। जैसा कि आप देख सकते हैं, अगर आप यहाँ पर लगाते हैं तो ब्रश कटर स्टार्ट करते ही रेस हो जाएगा। एक्सेलेटर का जो वायर है वो आपको देखकर लगाना है हॉल में। देखिए, मैं स्क्रू ड्राइवर से घुमा रहा हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये देखिए, अब आपको एक हॉल दिख रहा है। ये देखिए, यहाँ पर एक छोटा सा हॉल है। इस हॉल में आपको फंसाना है, लगाना है एक्सेलेटर वायर। एक्सेलेटर का वायर लगाना बहुत ही आसान है। देखिए, मैं किस तरह से लगा रहा हूँ, इसी तरह से आपको भी लगाना है एक्सेलेटर वायर। वायर अगर अंदर नहीं जाएगा, देखिए अभी सही से लगा हुआ नहीं है, ऐसे में इंजन रेस हो जाएगा। अभी सही से लगा हुआ नहीं है। देखिए, मैं आपको स्क्रू ड्राइवर की मदद से दिखा रहा हूँ। एक्सेलेटर का जो वायर है वो अभी बाहर है, जैसा कि आप देख सकते हैं। एक्सेलेटर का वायर अभी अंदर नहीं है और यहाँ पर गैप है। ऐसा गैप अगर रहेगा तो इंजन स्टार्ट करते ही रेस हो जाएगा, ब्लेड ऑटोमेटिक घूमने लगेगा। वायर को प्रेस करना है, हाथों से अंदर चला जाएगा। देखिए, वायर अंदर चला गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। एक्सेलेटर को भी प्रेस करके वायर अंदर कर सकते हैं। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। एक्सेलेटर को आप इस तरह से प्रेस करेंगे तो वायर लग जाएगा। यहाँ पर आपको ध्यान देना है, जब आप एक्सेलेटर को प्रेस करेंगे ना, वायर फंसना नहीं चाहिए, अटकना नहीं चाहिए, रुकना नहीं चाहिए। चेक कर लीजिएगा आप। एक्सेलेटर वायर में जो 10 नंबर का नट लगा हुआ है, इस नट को फुल टाइट करना है। 10 नंबर का रेंज लेकर नट को फुल टाइट कर दीजिए। अगर ये नट ढीला रहेगा, लूज़ रहेगा तो इंजन स्लो रेस होगा, इसलिए आप नट को फुल टाइट कर दीजिए। ये देखिए, मैं फ्यूल पाइप लगा रहा हूँ। अभी जो मैंने फर्स्ट फ्यूल पाइप लगाया है, उस पाइप में ही कनेक्ट रहता है फ्यूल फिल्टर। फ्यूल फिल्टर जो है वो फ्यूल टैंक के अंदर होता है। कार्बोरेटर का प्राइम बल्ब आप इस तरह से प्रेस कर रहे हैं और प्राइम बल्ब में पेट्रोल नहीं आ रहा है, तो दोस्तों ऐसे में आपको चेक करना चाहिए फ्यूल पाइप। फ्यूल पाइप अगर ब्लॉक रहेगा, डैमेज रहेगा, सड़ा हुआ रहेगा तो पेट्रोल नहीं आएगा। फ्यूल पाइप आपके मशीन का बिल्कुल सही है, नया है, न्यू है, फिर भी पेट्रोल नहीं आ रहा है, प्राइम बल्ब में पेट्रोल नहीं आ रहा है, तो आपको चेक करना चाहिए फ्यूल फिल्टर। फ्यूल फिल्टर फ्यूल पाइप में कनेक्ट रहता है। फ्यूल फिल्टर फ्यूल टैंक के अंदर है। एयर क्लीनर इनसाइड कवर टूटा हुआ तो मैंने इसे चिपका दिया है फेविक्विक की मदद से। कार्बोरेटर का गास्केट चेक कर लीजिएगा, गास्केट बिल्कुल सही होना चाहिए। यह मशीन का कार्बोरेटर गास्केट बिल्कुल सही है। आप अपने मशीन का चेक कर लीजिए। कार्बोरेटर गास्केट फटा हुआ कटा हुआ डैमेज है तो आप उसे चेंज कीजिए और एक न्यू गास्केट लगाइए। जी दोस्तों, मैं आपको बता रहा था, अगर फ्यूल फिल्टर ब्लॉक रहेगा या डैमेज रहेगा, टूटा हुआ रहेगा फ्यूल फिल्टर, अगर फ्यूल फिल्टर ब्लॉक रहेगा तो पेट्रोल नहीं आएगा प्राइम बल्ब में। चेक कर लीजिएगा। फ्यूल फिल्टर ब्लॉक है तो साफ़ हो सकता है। कार्बोरेटर का बोल्ट हमने फुल टाइट कर दिया है। देखिए, अभी मशीन चौक में है, चौक लीवर ऊपर है। एयर क्लीनर इनसाइड कवर का हॉल बंद है, जैसा कि आप देख सकते हैं। चौक लीवर ऊपर है, अभी मशीन चौक में है। जब भी आप मशीन को चलाएंगे चौक लीवर नीचे रहेगा। एयर क्लीनर इनसाइड कवर का हॉल खुला हुआ होना चाहिए। ब्रश कटर स्टार्ट करके आप जब भी चलाएंगे चौक लीवर नीचे होना चाहिए। चौक में मशीन को नहीं चलाना है। फ्यूल फिल्टर को फ्यूल टैंक से बाहर कैसे निकालना है, किस तरह से क्लीन करना है, इस पर हमने बहुत सारा वीडियो बनाकर अपलोड किया है। वीडियो देखकर आप फ्यूल फिल्टर को क्लीन कीजिए और मशीन को घर पे रिपेयरिंग कीजिए।
अगर आप ब्रश कटर मशीन का स्पेयर पार्ट्स खरीदना चाहते हैं तो मैं आपको आपके घर पे भेजूंगा स्पेयर पार्ट्स। अभी कॉल कीजिए, इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा। अगर आपका कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट कीजिए। स्पेयर पार्ट्स घर बैठे ही खरीदना चाहते हैं तो अभी कॉल कीजिए।